जंगल में हुआ एक अनोखा मैच। इंडिया बनाम पाकिस्तान मैदान के एक ओर पाकिस्तानी शेर और दूसरी ओर भारतीय हरिन। पाकिस्तानी शेर ने हंसते हुए कहा, अरे तू तो भागने वाला जानवर है। इंडियन हरिन बोला, भागता हूं, पर जीत की तरफ शेर ने पहली गेंद फेंकी। हरिन ने छलांग लगाई और सीधा छक्का मार दिया। पूरा जंगल तालियों से गूंज उठा। हरिन बोला, ताकत नहीं, दिमाग से खेलो, यही है भारत की पहचान। अगर तुम्हें भी भारत की चालाकी और हिम्मत पसंद है तो कमेंट में लिखो स्मार्ट इंडिया और सब्सक्राइब करो दिल से हंसने और गर्व करने वाले वीडियो के लिए।